नमस्कार दोस्तों, आज हम जंगल वॉक सीरीज़ स्टार्ट करेंगे। हम ऐसे ही जंगल काफ़ी घूमते हैं, आसपास चीज़ें ढूंढते हैं, तो हमने कहा इसको कवर भी करते हैं आपके लिए, क्योंकि यहाँ पे आपको ऑब्ज़र्व करना है। ऊपर से जो पत्ते नीचे गिरेंगे पेड़ से, इनकी हाइट, और यहाँ की आवाज़ें, जंगल की नेचुरल आवाज़ें आप सुन सकते हैं। नीचे देखिए, सब पत्ते बिछे हुए हैं। आपको हल्की हल्की हमिंग साउंड भी आ रही होगी। अब हम आगे जाके कवर करते हैं इसको। आपके शहर के आसपास ऐसे बहुत सारे, बहुत ही पास की लोकेशन में आपको ऐसे दिखेंगे, तो हमने कहा हम आपको जगह ही बता देंगे। आपको ये जगह पता है तो कमेंट करिए, हिंट देते हैं। ये नॉर्थ इंडिया का खूबसूरत शहर है, वरना वीडियो के एंड तक आपको हम लोकेशन शेयर कर देंगे। और ये सिर्फ 10 किलोमीटर दूर है सिटी से। कभी कभी क्या होता है, ऐसे ही बहुत प्यारी प्यारी बर्ड्स भी दिखती है। तो ऐसा नहीं है कि हम यहीं पे ऐसे घूमते रहेंगे, बट अगर आप हाफ एन आवर के लिए भी कभी ऐसे आए ना, तो आपको बहुत कुछ ऐसी चीज़ें दिख जाती हैं। तो हमने कहा हम अपने YouTube वाले दोस्तों के लिए कवर कर देते हैं, जिनको कभी कभी ऑफिस से कम टाइम मिलता है ऐसी जगह एक्सप्लोर करने का। देखिए, नेचुरली ऐसे पत्ते बिछे हुए हैं, सिर्फ चलने की और जंगल की आवाज़।